सबसे पहले तो जो आपके पाँव की आर्च है ना वो ड्रॉप है, तकरीबन आर्च ड्रॉप है, ठीक है। अब ये वाले के पाँव को देखें तो प्रोनेशन की टेंडेंसी है, ये अंदर को मुड़ रहा है। राइट पे जो लेग है ना ये अंदर की तरफ शिफ्ट हो रही है। लेफ़्ट पे करें। अच्छा, जब ये डीप स्क्वाट लगा रहे हैं ना इस टाइम ये इनका बट विंक हो रहा है, इसे हम बट विंक कहते हैं, यानी कि सारा आपकी जो लंबर है ना वो एक्सपोज है इंजरी के लिए। बस लास्ट, बस बस। हेलो एवरीवन, दिस इज सलमान फिरोज, आई एम एन एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर। आज की इस वीडियो में हमारे पास जी हैं हसन भट्ट साहब, ये एक बॉडी बिल्डर हैं और ये हमारे पास आज ज़रा ट्रीटमेंट के लिए है। ज़रा इनका इंट्रो लेते हैं। I'm Hassan Bhatt. I'm from Lahore, but I'm living in Dubai. So I'm international champion. So during इंटरनेशनल चैम्पियन इन बॉडी बिल्डिंग। yeah, in Dubai. So I had a pain in my back. So I came back in Pakistan.